जय श्री राम। जय बालाजी महाराज भक्तों। मैं बालाजी का छोटा सा सेवक बालाजी के यूट्यूब चैनल बालाजी की कृपा और वंशु डीपी के व्लॉग्स में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो खुद हनुमान जी ही चला रहे हैं। एक भक्त है, उनका नाम पूरा नहीं बताऊंगा, आखिर में पाल है, इतना बताऊंगा बस। उन्होंने हनुमान जंजीरा का एक्सपीरियंस्ड किया है। भाई साहब, एक्सपीरियंस क्या एक्सपीरियंस है, जागृत भी और स्वप्न का अनुभव भी, दोनों ही बताने जा रहा हूं। हनुमान जी कृपा करेंगे, ध्यान से सुनना। उन्होंने बताया कि भैया, हनुमान जी महाराज का जब जंजीरा मैंने करना शुरू किया तो मैं ऊपर वाले कमरे में करता था। वहां मुझे डर लगता था पहले, बहुत ज्यादा। और कोई पूजा करता था तो ऐसा लगता था आसपास कोई खड़ा हुआ है जो अच्छा नहीं सोच रहा मेरे बारे में। अब मैंने हनुमान जंजीरा करना शुरू किया, शिवरात्रि के दोनों समय पे किया। उसके बाद से मुझे उस कमरे में डर ही नहीं लगता है। जब शिवरात्रि की दोनों रातों को मैं हनुमान जंजीरा का पाठ कर रहा था, जितना भी इन्होंने किया, 5 माला या 6 माला या टोटल मिला के 11 माला जो भी किया, उस दौरान इनके साथ ऐसा हो रहा था कि हनुमान जी महाराज की कोई शक्ति शायद आसपास घूम रही थी और कुछ नेगेटिविटियों की ऐसी गुनगुनाने की आवाज आ रही थी, जैसे कि कोई कह रहा हो कि छोड़ दो, मत पढ़ो, इस मंत्र को मत पढ़ो, हमें बहुत पिटाई पड़ रही है, छोड़ दो, इस मंत्र को मत करो। मतलब कहने का यह है, इस मंत्र को करने से छोटी मोटी या बड़ी कैसी भी जो नेगेटिविटी इनके आसपास या घर के या ऊपर के फ्लोर पे होंगी, उन सब की पिटाई होने लगी, आवाजें आने लगी। कुछ ऐसी आवाजें आ रही थी रोने की, जैसे कोई मार रहा हो, इनको मार पड़ रही हो और ये रो रही हो। इस तरह के अनुभव किए। और हनुमान जी महाराज के इन्होंने स्वप्न में भी दर्शन किए हैं कि इन्होंने ये भी बताया कि मुझे जंजीरा मंत्र से भैया ये भी दिखा कि बजरंगबली की कृपा हो रही है, आ रहे हैं, रक्षा कर रहे हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। बहुत सी चीजें इन्होंने बताई थी। हनुमान जंजीरा मंत्र कौन सा मंत्र है, जो नए लोग देख रहे हैं वो सुन लीजिए। हमने ये मंत्र जो है इस चैनल पे जितने भी डाले हैं बालाजी की कृपा और वंशी जीपी के ब्लॉग्स पे, वो खुद करे हैं। पहले खुद करने के बाद उन मंत्रों को डाला गया है कि उसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है। क्या बिना गुरु के कर सकते हैं? यस, बिल्कुल कर सकते हैं। खुद करें, हमने इसलिए बता रहे हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जो है भी तो हमने इन पर बंधन लगा रखा है। वो साइड इफेक्ट आपको इतना सभी नहीं करेंगे, फायदा ही देंगे, अच्छा इफेक्ट ही देंगे, साइड इफेक्ट नहीं देंगे। वो मंत्र है, ओम हनुमान पहलवान पहलवान, बरस 12 का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, खेल खेल गढ़ लंका के चौगान, अंजनी का पूत राम का दूत, छिन्मय खिलो नखंड का भूत, जाग जाग हनुमान हुंकाला, ताती लो हो लंकाला, शीश जला डेरू उम्र गाजे, बजी कोठी बजगदाला, आगे अर्जुन पीछे भीम, चोर डांड चपैने शीन, आजा जरे भरे भरे इगत की रक्षा, राजा रामचंद्र जी लक्ष्मण कुंवर हनुमान करे ओम। छिन्न में कीलों नौखंड का भूत, 9 खंड के भूतों को कील दिया जाता है इसमें कि तुम्हारी, और मार इतनी पड़ती है, जो इस अनुभव में उन्होंने जागृत में बताया। स्वप्न में तो अनुभव होंगे ही होंगे, पहलवान दिखेगा, पहलवान रूप में दिखेगा कोई ना कोई जरूर, क्योंकि मंत्र में है ओम हनुमान पहलवान। पहलवान बरस 12 का जवान, पहलवान और 12 बरस का जवान, 12 बरस का लड़के के रूप में दिखेंगे। जिस उस समय हनुमान जी में इतनी शक्ति थी जो सूरज को खा गए थे, वो वाले हनुमान जी दिखेंगे, पावरफुल, जो किसी को भी फाड़ दें, फेंक दें, उखाड़ दें, तंत्र काट दें। इस मंत्र में इतनी शक्ति है। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, जो जैसा सोचेगा वैसा काटेगा, जो जैसा बोएगा वैसा काटेगा। आप सोचते हैं बहुत पावरफुल मंत्र है ये, तो पावर बहुत ज्यादा दिखाई देगी आपको। आप सोचेंगे संकोच से कि कुछ होगा इस मंत्र से, ओम हनुमान, कुछ हो तो रहा नहीं है, तो कुछ होगा ही नहीं। जैसा विश्वास, जैसी आस, वैसा ही आपका काम होगा। पास। कहने का मतलब यह है कि हनुमान जंजीरा मंत्र की बहुत पावर है। जिस जिसने करा है उसने उसका प्रभाव देखा है। मैंने भी प्रभाव देखा है। खून की नदियां बहती देखी हैं, गर्दन कटी कटी बहती देखी हैं। भगवान भोलेनाथ एक खड़ग लेकर के सबकी गर्दन काट रहे हैं, ये तक देखा मैंने इस मंत्र से। पहलवान पहलवान लोग देखे हैं जो और खतरनाक खतरनाक
नेगेटिविटी को मार रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी नेगेटिविटी उठा उठा के फेंक देते हैं, अच्छे से अच्छी तंत्र की काट कर देते हैं। इस मंत्र में बहुत शक्ति है। इनका अनुभव आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। इन्होंने हमें ये बताया कि भैया बहुत अच्छे अच्छे अनुभव हुए। स्वप्न का अनुभव भी बताया था, थोड़ा सा याद नहीं आ रहा मुझे, कोई बात नहीं, लेकिन मैंने जागृत जो अनुभव था ना वो मैंने आपको बता दिया। जो जागृत अनुभव इन्होंने हमें लिख के भेजा, वो जागृत अनुभव कैसा अनुभव लगा हमें जरूर बताएं। इन्होंने ये कहा कि अब मैं रोज एक माला सुबह एक माला शाम हनुमान जंजीरा पढ़ूंगा, और भैया अनुभव बहुत गजब के हुए हैं, क्या बताऊं, ऐसा देखा मैंने, इतनी पावरफुल चीज है ये। तो जो जो लोगों को समस्या है वो हनुमान जंजीरा का पाठ कर सकते हैं। इस चैनल से मंत्र ले लें, इस चैनल पे लिखें हनुमान जंजीरा महामंत्र, तो आपको वो मंत्र मिलेगा, उसके डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा, कॉपी पेस्ट करें पढ़ें। जिन जिन की भूत प्रेत की समस्या है, टोने टोटके की समस्या है, चुड़ैल तक की समस्या है, उसको प्रभाव दिखाई देगा। मंगलवार शनिवार हनुमान जी के मंदिर जाए, नियम परिचय करें, बाबा की कृपा होगी, आपकी सारी समस्या सॉल्व होगी। जय श्री राम।